सो हे गाइस, कैसे आप लोग? आई होप सब बड़े हो गए। तो जैसे कि आपने वीडियो के थंबनेल और टाइटल से आपको पता चल ही गया होगा कि हम किस टॉपिक पे आज बात करने वाले। तो आज हम बात करने वाले SJKM6 लेजेंड के बारे में। हाँ, ट्रेंड के हिसाब से हम बहुत पीछे हैं, क्योंकि आजकल लोग या तो कोई GoPro यूज़ करता है या तो कोई DJI यूज़ करता है। बट हम SJKM यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमने 5-6 साल पहले ही ये कैमरा परचेस किया था, एज यू कैन सी। बट तब हमने ना कोई एक्सटर्नल माइक लिया था, ना ऐसे कुछ सोचा था। बस हेलमेट पे माउंट करके ऐसे ही खुद के लिए क्लिप्स बनाते रहता था और सब स्टोर करके रखता था। बट अपलोड करने के हिसाब से मैंने कभी शूट नहीं किया था। तो अब हमने आफ्टर 5-6 ईयर, और मैंने SJKM के एक्सटर्नल माइक के बहुत सारे रिव्यूज़ सुने थे, देखे थे कि ब्लस बहुत ज़्यादा आता है और क्लियरली आवाज़ नहीं आती है, वॉइस क्लियर नहीं आती है। तब भी वही प्रॉब्लम हुई थी। हमने भी थोड़ा ट्राई किया और फिर उस प्रॉब्लम को हमने अपने हिसाब से फ़िक्स किया। मैंने यूट्यूब पे भी बहुत कुछ देखा, कोई अडेप्टर बेच रहा है तो कोई कनेक्टर बेच रहा है। तो आइए पहले मैं आपको दिखाता हूँ मैंने क्या जुगाड़ किया और कैसे हमने इस प्रॉब्लम को फ़िक्स किया। तो ये है अपना एक्सोर का हेलमेट और इसी पे हमने अपना सेटअप किया हुआ है। एज यू कैन सी, यहाँ पे हमने माउंट लगाया हुआ है। ये मैंने अभी निकाल दिया था चार्ज करने के लिए। यहाँ पे ऐसे लग जाता है और ये उसकी पिन माइक की। और ये है अपना जुगाड़। ज़्यादा कुछ नहीं किया है, बस ये जो फॉर्म आता है इसको ऊपर कवर करके अच्छे से टेप मारा हुआ है। फिर उसके ऊपर माइक के साथ जो कैप आता है वो, फिर से इसके ऊपर एक फॉर्म लगा के, लेयर लगा के फिर से इसको रैप किया है। उससे ये होता है कि माइक के यहाँ से भी विंड ब्लास्ट ज़्यादा जाता है। यहाँ से ओपन है तो यहाँ से विंड ब्लास्ट ज़्यादा जाता है, वो बंद हो जाती है, वो कवर हो जाती है। तो बस यहीं से जाती है और काफ़ी हद तक अच्छी आवाज़ आती है। तो अगर आप ब्लॉगिंग स्टार्ट कर रहे हो और आपको चाहिए कि आप एक सस्ता और अच्छा एक सेटअप कर सकते हो, तो ये है SJKM6 लेजेंड। अभी अराउंड 8-9 हज़ार तक मिल जाता है। और इसका ये एक्सटर्नल माइक तो आपको मिल जाता है 1500 तक। ये दोनों लगा के आप स्टार्ट कर सकते हो। और अगर आपके पास अगर है GoPro जितने पैसे, तो फिर यू कैन डू इट। तो बस आप ज़रा वीडियो देख के आइए और फिर कमेंट में बताएं आपको कैसा लगा। चलो क्या बात है। और क्या चाहिए? ऐसे निकलते ही चलते ही है। अंकल, दारू का भाव बढ़ गया। हाँ, मालूम है। मेरा वाइफ का 700 रुपये। 700 रुपया? हाँ, पहला कितना था? पहले 1500 था। हाँ, 2200। क्या बात कर रहे हो? हाँ, थोड़ी पीने वाला बेचने वाला। हाँ, वो तो है। 2200 चाय पी ले जाते। हाँ देने वाला तो भी है। हाँ, बिना कोई झगड़ा किए। सब पे बढ़ा है ना। सबसे। में ये ना ऑफिस। अच्छा, हाँ बाइक से जाता है। हाँ। वाह। हम्म। नहीं रहता है यार। हाँ पहले तो ये देख लिया। हाँ। अब नहीं होता। अब चलो, हाँ कर। सो फार अभी तक हमने वाइज़र ओपन करके तो चला के देख लिया, काफ़ी 3-4 किलोमीटर आ गए। देखते अभी वाइज़र बंद करके कैसा आवाज़ आ रहा है। आई होप अच्छा आ रहा हो। और अगर वीडियो यूट्यूब पे आ रही है तो मतलब समझ लेना कि आवाज़ अच्छा आ रहा है, हमारा मिशन कामयाब हो गया। इसलिए आजकल लोग GoPro और DJI ही यूज़ कर रहे हैं।
उस हिसाब से हम बहुत पीछे। हम यूज़ कर रहे एसजे-कैम 6 लेजेंड। कैमरा लेके काफ़ी टाइम हो चुका है, ऑलमोस्ट 5-6 साल हो गए। बट हमने माइक अभी लगाया और सेटअप अभी किया है। इसके पहले भी मैंने काफ़ी ज़्यादा क्लिप्स बनाए, बट वो मैंने कभी यूट्यूब पे अपलोड नहीं किए। मैं कहीं राइड पे गया तो शूट कर लेता था और मेरे पास ही रखता था। अगर सक्सेस हो गया तो नेक्स्ट वीक ज़रूर कुछ ना कुछ एक छोटा सा रोड ट्रिप करेंगे। अलीबाग या लोनावाला कहीं ना कहीं जाके आएंगे, इसी पे जाके आएंगे। KTM का कुछ काम पड़ा है इसीलिए वो खड़ी है ऐसे ही। कुछ कोई पार्ट है जो टूट चुका है। ऑर्डर किया है, सो फर जल्दी आ जाए तो फिर वो भी स्टार्ट हो जाएगी और फिर उस पर करेगी कुछ। आई गेस टेस्टिंग के लिए इतना बस है। देखते हैं, अगर कुछ अच्छा आया तो फिर नेक्स्ट वीक कुछ ना कुछ करेंगे ज़रूर। तो अगर वीडियो वॉइस क्वालिटी अच्छी आई होगी तो फिर यूट्यूब पे ही मिलते हैं।